देखो बच्चों, ये है ट्रैक्टर। इसे इंग्लिश में ट्रैक्टर कहते हैं। ये खेतों और निर्माण में सामान खींचने के काम आता है। ये बहुत ताकतवर गाड़ी होती है। देखो बच्चों, ये है बुलडोजर। इसे इंग्लिश में बुलडोजर कहते हैं। यह मिट्टी हटाने और जमीन समतल करने के काम आता है। ये बहुत बड़ा और भारी होता है। देखो बच्चों, ये है एक्सकवेटर। इसे इंग्लिश में एक्सकवेटर कहते हैं। ये जमीन की खुदाई करने में काम आता है। इसके आगे बड़ा पंजा लगा होता है। देखो बच्चों, ये है डंप ट्रक। इसे इंग्लिश में डंप ट्रक कहते हैं। यह मिट्टी, रेत और पत्थर ढोने के काम आता है। यह बहुत सामान एक साथ ले जा सकता है। देखो बच्चों, ये है क्रेन। इसे इंग्लिश में क्रेन कहते हैं। यह भारी सामान को ऊपर उठाने के काम आती है। यह ऊंची इमारतों में बहुत काम की होती है। देखो बच्चों, ये है बैकहो लोडर। इसे इंग्लिश में बैकहो लोडर कहते हैं। ये खुदाई और मिट्टी उठाने दोनों काम करता है। ये बहुत काम की मशीन है। देखो बच्चों, ये है रोड रोलर। इसे इंग्लिश में रोड रोलर कहते हैं। ये सड़कों को समतल और मजबूत बनाता है। ये बहुत भारी होता है। देखो बच्चों, ये है कंक्रीट मिक्सर ट्रक। इसे इंग्लिश में कंक्रीट मिक्सर ट्रक कहते हैं। ये सीमेंट, रेत और पानी को मिलाकर कंक्रीट बनाता है। यह निर्माण कार्य में बहुत जरूरी होता है। देखो बच्चों, ये है फोर्कलिफ्ट। इसे इंग्लिश में फोर्कलिफ्ट कहते हैं। ये भारी सामान को उठाकर एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है। ये गोदाम और साइट पर काम आता है। देखो बच्चों, ये है स्किड स्टीयर लोडर। इसे इंग्लिश में स्किड स्टीयर लोडर कहते हैं। यह छोटी जगहों पर खुदाई और लोडिंग का काम करता है। यह आकार में छोटा पर काम में तेज होता है। देखो बच्चों, यह है ग्रेडर। इसे इंग्लिश में ग्रेडर कहते हैं। ये सड़कों को बराबर और चिकना बनाता है। ये सड़क निर्माण में बहुत जरूरी होता है। देखो बच्चों, ये है ट्रेंचिंग मशीन। इसे इंग्लिश में ट्रेंचिंग मशीन कहते हैं। यह जमीन में लंबी और गहरी खाइयां खोदती है। ये पाइप और केबल डालने में काम आती है। देखो बच्चों, ये है टावर क्रेन। इसे इंग्लिश में टावर क्रेन कहते हैं। ये ऊंची इमारतों के निर्माण में भारी सामान ऊपर उठाती है। यह बहुत ऊंची और मजबूत होती है। देखो बच्चों, ये है जॉन डियर ट्रैक्टर। इसे इंग्लिश में जॉन डियर ट्रैक्टर कहते हैं। ये दिखने में आकर्षक और ताकतवर होता है। ये बड़े खेतों में काम करने के लिए अच्छा होता है। देखो बच्चों, ये है सोनालिका ट्रैक्टर। इसे इंग्लिश में सोनालिका ट्रैक्टर कहते हैं। यह आधुनिक तकनीक से बना होता है। यह खेती में तेज और आरामदायक काम करता है। देखो बच्चों, ये है टिपर ट्रक। इसे इंग्लिश में टिपर ट्रक कहते हैं। यह सामान को पीछे से ऊपर उठाकर गिराता है। यह निर्माण में मिट्टी और रेत ढोने में काम आता है। देखो बच्चों, ये है पाइल ड्राइवर। इसे इंग्लिश में पाइल ड्राइवर कहते हैं। यह जमीन में गहरी नींव डालने के लिए इस्तेमाल होता है। यह इमारत को मजबूती देता है। देखो बच्चों, ये है व्हील लोडर। इसे इंग्लिश में व्हील लोडर कहते हैं। यह मिट्टी, रेत और पत्थर उठाकर ट्रक में डालता है। ये बहुत मजबूत और उपयोगी मशीन है। देखो बच्चों, ये है स्वराज ट्रैक्टर। इसे इंग्लिश में स्वराज ट्रैक्टर कहते हैं। ये खेती के लिए बहुत उपयोगी होता है। ये ताकतवर और टिकाऊ ट्रैक्टर होता है। देखो बच्चों, ये है आइशर ट्रैक्टर। इसे इंग्लिश में आइचर ट्रैक्टर कहते हैं। ये खेती में बहुत काम आता है। ये मजबूत और भरोसेमंद ट्रैक्टर होता है।